अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, एक्टिव न्यूज़ में आपका खैर मकदम है। रैन बाज़ार पीएस हुदूद अमान नगर में चाइनीज़ मांझा जब्त किया गया। तफसीलात के मुताबिक एक इत्तला मिलने पर रैन बाज़ार पुलिस ने धावा करते हुए 1200 चाइनीज़ मांझे के चरख को जब्त किया, जिसकी मालियत 7.5 लाख बताई जा रही है। मालिक वेणुगोपाल को भी हिरासत में लिया गया। रैन बाज़ार सीआई श्री पी अंजयालू ने मीडिया से तफसीलात बताई। आज ये अमान नगर रैन बाज़ार पीएस लिमिट्स में एक इंफॉर्मेशन में राइड करे तो वहाँ पर निषिद्ध और चाइना मांझा मिला। वहाँ पर पूरा मटेरियल 24 कॉटन गनी बैग्स है। एक एक बैग में 50 चरखास, टोटल 1200 चरखास है। ये गोदान का ओनर वेणुगोपाल, इनको भी कस्टडी में लिया। अभी पूरा इन्वेस्टिगेशन करके उनको रिमांड। सर मांझा ये कहाँ से लेके आ रहे थे? उन चाइना मांझा है। चाइना मार्केट में लेके आके यहाँ बेचने के लिए रेडी है बोले तो इन्फॉर्मेशन में आया। वहाँ कहाँ से लेके आया पूरे इन्वेस्टिगेशन करते हैं। बॉडी बिल्डिंग और फिटनेस की दुनिया में एक नया धमाका। जी हाँ, किंग्स पावर जिम। अगर आप अपने आप को फिट, तंदुरुस्त और हमेशा जवान रखना चाहते हैं तो सीधे चले आइए किंग्स पावर जिम। आपकी फिटनेस हमारी जिम्मेदारी। जी हाँ दोस्तों, आजकल की इस मसरूफ तरीन जिंदगी में हम अपनी सेहत का ख्याल रखना बिल्कुल ही भूल गए हैं, जिसके नतीजे में आज हमारा जिस्म बीमारियों का घर बन चुका है, जैसे ब्लड प्रेशर, शुगर, थायराइड, मोटापा, कोलेस्ट्रॉल। जी हाँ दोस्तों, आप इन तमाम बीमारियों से छुटकारा पा सकते हैं सिर्फ चंद मिनट के वर्कआउट से। अपने आप को फिट और तंदुरुस्त रखते हैं तो फिर सोचना कैसा, सीधे चले आइए किंग्स पावर जिम। बादशाहों की पसंद, शहंशाहों की पसंद, हर नौजवान दिल की धड़कन। किंग्स पावर जिम, आपकी फिटनेस हमारी जिम्मेदारी। जी हाँ, बहादुरपुरा किशनबाग रोड, चांद प्लाजा, निशाद इलेक्ट्रॉनिक्स के ऊपर किंग्स पावर जिम। 9603 080 365।